करबला के मैदान में जिस समय युद्ध हुई थी, इमाम साहब और हुसैन साहब को मारा गया था, तो उस युद्ध में जो युद्ध की जो लड़ाई हुई थी, जो जिसमें आवाज़ें आ रही थी युद्ध की, आज वही तारागढ़ के पहाड़ पर वो जगह है जहाँ पर आज भी उस युद्ध की आवाज़ सुनाई दे रही है। आज हम आपको दिखाएंगे कि ये वही जगह है जहाँ पर आप यहाँ पर कान लगाएंगे तो आपको आवाज़ सुनाई देगी थोड़ी थोड़ी। मैंने बहुत देर महसूस किया, सोचा आप लोग के लिए मैं ब्लॉग लाऊं। बहुत गर्म हो रहा है। ये वही है, आप कैमरामैन दिखाने की कोशिश करेंगे। ये जो है चारों ओर जो बॉक्स बने हुए हैं और इसी जो ये दीवार है, इस दीवार पर आप कान रखेंगे तो आपको सुनाई देगी आवाज़। डॉक्टर राकेश ब्लॉग के माध्यम से आपको मैंने दिखाया हूँ यह स्पॉट को, और आप लोग आइए तारागढ़ के पहाड़ में घूमिए और एंजॉय कीजिए और कुछ अच्छे अच्छे चीज़ देखिए। यह बहुत ही दार्शनिक चीज़ है, धार्मिक चीज़ है। एक बार ज़रूर आइए, पधारिए, घूमिए। यह राजस्थान में पड़ती है और मैं आपके लिए एक छोटा सा ब्लॉग लेके आया था। इसी तरह आप हमें लाड़ प्यार दीजिए और हमारे ब्लॉग को सपोर्ट करिए। डॉक्टर राकेश ब्लॉग में आपका स्वागत।